तबूक का मौका आया तो अल्लाह के नबी ने कहा माल खर्च करो। उस्मान रजी अल्लाह तआला ने 10,000 लश्कर का सारा सामान तैयार किया, उनकी सवारियां, उनका राशन के लिए थैलों को बंद करने के लिए धागे तक अपने घर से दिए और 300 दीनार ऊपर दिए। तो अल्लाह के नबी की झोली में वो 300 दीनार पड़े थे यूं, और आप उन दीनारों को उठा के यूं फरमा रहे थे, मा अला उस्मान अल्ला यामल बादा, उस्मान आज के बाद कुछ भी ना करे तो जन्नत वाजिब होगी।